जाहिर लालू, गुड टू सी यू हियर. लाल इट वॉज द वन हु कॉन्टेक्टेड मी ऑन इंस्टाग्राम सर. ही इज द वन एंड ही इज फॉलोइंग मी रेगुलरली. गुड बेटा, थैंक यू सो मच फॉर इन्वाइटिंग मी हियर. आई थिंक आई रियली फील गुड जब मैं हरियाणा में अपनी यूनिवर्सिटी वाले बच्चों से किसी से बात करती हूँ, तो बिकॉज आई बिलोंग टू हरियाणा, तो कनेक्शन बहुत ही अच्छा लगता है. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू, यू नो, आई होप कि मैं जस्टिस कर पाऊँ आपके 1 घंटे के साथ. It's चलिए, always a pleasure to hear you, ma'am. थैंक यू बेटा. Okay. I think we can start now. Okay. So, Jain everyone, myself Vaid Kumar, coordinator of SSB Club under training and placement cell, Guru Jambeshwar University of Science and Technology. Today we have with us Dr. Sunaina Singh ma'am with us, who is ex-army officer, a motivational speaker, and we have our training and placement cell director, Dr. Pratap Malik sir. And I welcome all the audience and all of you in this webinar. As we all know, SSB, Service Selection Board interview, it's a 5-day process. And the students have many myths and many doubts on how to prepare for SSB, what is seen in a candidate. So today we have with us ma'am who will clear all of our doubts and give us a glimpse that what is seen in the SSB. So I request our director, Dr. Pratap Malik sir, to welcome ma'am. Sir, over to you. Thank you very much, Lalit. So, on behalf of Training and Placement Cell of Guru Jambeshwar University of Science and Technology, Hisar, I express my heartiest thanks and welcome to you, Captain Dr. Sunaina Singh. Because you have done your master's from Punjab University, and I am also alumni of Punjab University. I did my MCA from that university. So in that fashion, we are from the same university, and you did your PhD from MDU Rohtak, which is very close to Hisar. So that is also one sort of connection of yours with our university. And our today's keynote speaker or today's guest is, you can say, blend of so many qualities, because she is a, you can say, ex-army officer. She has worked as a intelligence corp officer in Indian Army. So that is very, you can say, proud thing which everyone aspires for. And Dr. Sunaina Singh is, you can say, a very eminent psychologist also, because her PhD is in positive psychology, and she is motivational speaker and life coach. So not only for the SSB perspective, we can get motivated from her lecture from each and every dimension of life. And she is also a sports person because she has been the national handball player. And she did her MBA in HR also. So these many qualities are very, very rare in a single person. So you are a blend of so many qualities, ma'am. And we are very fortunate to have you in this webinar on SSB preparation. So I would like to just apprise you that in our Guru Jambeshwar University of Science and Technology, Hisar, we started this SSB club 2 years back. And the purpose of this club is to let our students know about the, you can say, each and everything related to SSB preparation. And they can get motivated also. They can get acquainted also about the entire process. And the people like you keep on motivating the students of our university through this SSB club. And this entire club led by club coordinator Lalit keeps on conducting so many programs like this. And this is one category of programs in which we invite the professionals or we invite the experts as well as this SSB preparation is concerned. And we also keep on conducting other preparatory sessions also regarding PPDT or VAT, CAT, all the things which are part of this SSB process. So in today's webinar, we are having those students which are aspiring to be the officers in this armed force services. So without taking much time, again, I, on behalf of entire university, welcome Captain Dr. Sunaina Singh. And I would request Captain Dr. Sunaina to talk to our students. I will also request her to physically come to our university, and someday we will have your interaction in physical mode also.
So thank you very much, Captain Dr. Sunaina, and my appreciation to all the members of the club and all the students who are present in today's webinar. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Yes. Thank you so much, Pratap sir. Thank you so much. So kind of you. And so thank you for your kind words also. And I hope so मैं जल्दी थोड़ा उधर पोस्टिंग आए कभी हमारी और मेरे को फिजिकली मिलने का मौका मिले बच्चों से बिकॉज यू नो कंप्यूटर स्टिल कंप्यूटर है बच्चों ठीक है तो हम्बल रिक्वेस्ट आपसे अगर आप कुछ लोग अपनी वीडियोज ऑन कर लेंगे तो मैम ज्यादा जस्टिस कर पाएगी आप लोगों के टाइम के साथ बिकॉज जब आप वीडियो ऑन करते हो तो लगता है इंसानों से बात कर रही हूँ है ना empathy, emotions, ये सारी चीजें बहुत important है. Thank you, Sarina, Nav Bhaskar, Deepak, Abhijit, Yogendra, thank you so much, Lalit, Deepak, Raja. Raja का तो सिर्फ photo है. अच्छा ठीक है, I thought की video है, इसकी बड़ी prominent सी video है. Thank you, Anubhita. Thank you so much to each one of you. चल गए फिर. So आधे तो तुम वैसे ही clear हो, mostly आप NCC वाले होंगे कुछ बच्चे और कुछ बच्चे एस्पायरिंग हो गए फाइन सो एसएसबी को लेके बहुत डाउट होते हैं बच्चों के मन में ठीक है दो आई जस्ट हैव वन आवर बट स्टिल आई ट्राई टू गिव द बेस्ट टू यू ऑल इन नेक्स्ट वन आवर स्टिल यू हैव एनी डाउट वी कैन अरेंज इट वन मोर सेशन बट मैं कोशिश करूंगी मैं 45 मिनट्स में आपको बताने की कोशिश करूं और एंड के 15 मिनट आपके पास भी होंगे आपके डाउट आंसर करने के लिए सो हम्बल रिक्वेस्ट इफ यू हैव एनी डाउट बच्चा कीप राइटिंग इन द चैट बॉक्स क्योंकि बीच के अंदर लेट मी कंप्लीट बिकॉज कई चीजें होंगी जो मैं बाद में कवर अप करने की कोशिश करूंगी और आप पहले ही डाउट पूछ रहे होंगे सो टाइम का बेस्ट यूज करते हुए यू कैन कीप राइटिंग योर डाउट्स इन द चैट बॉक्स आई ट्राई टू टेक एज मच डाउट्स एज पॉसिबल बाय द एंड ऑफ द सेशन इज दैट क्लियर टू एवरीवन और आज मैं ओवरव्यू बता पाऊंगी इतने थोड़े से टाइम के अंदर बिकॉज एस एस बी 5 दिन का प्रोसेस है और इट नीड्स लिटिल बिट मोर टाइम तो बच्चे मेरे से ना बहुत बार पूछते हैं इंस्टा पे इस पे मैम टिप्स दो मैम टिप्स तो बेटा आज वो टिप्स ही दे देती हूँ मैं आप लोगों को कि कितना बेस्ट मैं दे सकती हूँ आप लोगों को चलिए नाउ कमिंग टू फॉर्ज आई नो यू गाइस आर ऑलरेडी मोटिवेटेड ठीक है आप सबको क्लियर है दैट इज व्हाई यू आर हियर टू टेक दिस वेबिनार यू हैव रजिस्टर्ड योरसेल्फ फॉर दिस वेबिनार ऑफ एसएसबी सो बेसिक फॉर्ज आपको पता होगा देखिए बच्चों एक बात और बता देती हूँ बींग अ फौजी एंड बींग मैरिड टू अ फौजी फौज इज माई जिंदगी आई एम टेलिंग Each one of you, when it comes to फौज बच्चा it is not a profession, job, ऐसा नहीं रहता और अगर आप सिर्फ पैसे कमाने के लिए आ रहे हो this is not an organization. I'm telling you very clearly, don't waste your time और वो चीज This organization, you know, it will become a part of your life. It will become a way of your life. It is your passion, then only you should come. Because फौज में सिर्फ तारे लगाना जिंदगी नहीं है यूनिफॉर्म पहनना जिंदगी नहीं है बेटा जिंदगी उसके बाद शुरू होती है और इतनी आसान भी नहीं है ठीक है इफ यू एक्चुअली हैव पैशन देन ओनली कमिट और एक बात और बताती हूँ सबसे ज्यादा एसएसबी का बच्चों के अंदर ना एक कॉन्फिडेंस की कमी होती है एक डर होता है ना हाय नहीं हुआ तो एक बात बताओ नहीं हुआ तो बहुत अच्छा उन क्वालिटीज के बिना अगर फौज में जाओगे ना तो दुखी रहोगे So let them decide. You just work on building those qualities. Agar build kar paaye, to obviously wo aapko le lenge. Wo kyun chhodenge na? They will take you. Aur agar aap build nahi kar paaye un qualities ko, to achha hai unhone nahi liya. Otherwise, fauj ke andar bachcha pure ka pura time itna asaan nahi hai. दिल्ली वालों के लिए 3 या 4 डिग्री टेम्परेचर हो जाए तो आफत आ जाती है बॉम्बे वालों के लिए 13-14 होते ही आफत आ जाती है फौजी तो -40 के अंदर भी मुस्कुराता है तो समझ के देखिए फौज इज ऑल अबाउट दैट इट इज नॉट दैट इजी बच्चा ओनली दोस स्टूडेंट्स विल डू वेल इन आर्मी ऑल्सो आफ्टर कमिंग टू फौज ये थोड़ी है कि आप वहां आके हर रोज क्रिप करते रहोगे है ना जिसको वो चीजें नहीं अच्छी लगती है वो क्वालिटीज नहीं है आप नहीं कर पाओगे ये जॉब भी सो बेस्ट थिंग टू वर्क इज वर्क ऑन योर इनर सेल्फ So that you have those qualities कि वो जाते ही आपको ले ले हाँ ये बच्चा तो बिल्कुल perfect है भाई तो आज मैं उन qualities के बारे में आप लोगों से बात करूंगी एक overview आप लोगों को दूंगी when starting with this तो सब अगर यही अगर मैं फौज की बात भी करूँ ना जब मैं पैसों की बात कर रही थी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं हमेशा सबको बोलती हूँ ना कभी कोई फौजी से पूछता है ना यस सर हाउ मच यू आर अर्निंग
तो हम अर्निंग कभी पैसों में नहीं देखते हैं. वी ऑलवेज से वी आर अर्निंग 100 सल्यूट्स इन अ डे. दैट्स द काइंड ऑफ रिस्पेक्ट यू आर गोइंग टू गेट इन दिस आर्मी. और जो इज्जत, जो प्यार, जो मोहब्बत, जो रिस्पेक्ट ये यूनिफॉर्म आपको दे सकती है, आप किसी बिग कंपनी के सीईओ भी मर जाइयो, दे विल बन जाइयो, there will be no one who will tell you saab aap piche hat jaiye. There actually will be people who are ready to take bullets for you, who are ready to die for you, and you will amongst those. You know, ye bada mutual relationship hota hai. I did my PhD in leadership, to maine mujhko samajh nahi aaya yaar kaun sa leadership style hai, aisa kya karte hai ki log aapke liye jaan bhi de dete hain. आप सोच के देखिए, people are there who will tell you saab aap piche hat jaiye, and there are leaders also will tell, who will lead by example, aur kahenge nahi पहले आगे जाके मैं देखता हूँ. सो दिस इज दिस ब्यूटी ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन. इट इज जस्ट नॉट योर प्रोफेशनल ग्रोथ बच्चा, दिस इज गोइंग टू बी योर पर्सनल ग्रोथ ऑल्सो. यू विल लर्न द इम्पोर्टेंस ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप, ह्यूमन इमोशंस, सब कुछ है इसके अंदर. फाइन, तो ये बहुत ही ब्यूटिफुल चीज है. और आपसे तो सिर्फ इतना सा ही पूछते हैं, डू यू हैव इट इन यू. अब वो पूछ क्या रहे हैं, डू यू हैव इट इन यू, वो देखो कि है क्या वो डू यू हैव इट इन यू. बहुत बड़ी चीजें नहीं है. प्रॉब्लम क्या है, आप बच्चों को मिल गई है ज्यादा इंफॉर्मेशन, है ना. हमारा टाइम अच्छा था, गूगल बाबा ही नहीं होते थे, तो पता ही नहीं था कि OLQs क्या है. आजकल का बच्चा, मैम OLQs की वीडियो बनाइए, मैम OLQs की वीडियो बनाइए. मेरे बच्चों, ये OLQ आपके लिए थोड़ी ना बनाए हैं उन्होंने. OLQ बने हैं असेसर्स के लिए. व्हाई डिड दे मेड They made OLQs for the assessors, so it becomes easy for them to assess you, to see your consistency in all three tests. But आजकल के बच्चे मेरे इतने स्मार्ट हैं, इधर से पढ़ लिया, उधर से पढ़ लिया, इधर से पढ़ लिया, 15 OLQs हैं, definitions भी पढ़ ली, रट लिए, ये चीजें करनी है build करने के लिए. और हुआ क्या, यार definition पढ़ने से OLQ built होते हैं, तो सारी दुनिया पढ़ के. बच्चों, SSB is not a knowledge test. पहले दिमाग के अंदर ये बात बिठा लो. अगर knowledge test होता तो सरकार इतने पैसे क्यों लगाती तुम्हारे ऊपर? एक पेपर लेती, written test के अंदर definitions लिखवाती, सब कुछ करवाती, बात क्लियर थी, एक छोटा सा इंटरव्यू लेती. आपके ऊपर पैसा लगाया जाता है, आपको बुलाया जाता है, वहां 5 दिन रखा जाता है. Everything, they are spending so much of time. कितनी patience के साथ वो आप लोगों को assess करते हैं. Why? Just to see best in you. और वो आप लोगों को वहां बुला रहे हैं इसलिए कि आपको रिजेक्ट कर देना, इसलिए कि आपके बेस्ट के बेस्ट को वो ले लें वहां पे. दैट इज देयर अल्टीमेट पर्पस. नाउ कमिंग टू SSB बच्चों, एज आई टोल्ड यू, इट इज नॉट अ नॉलेज, इट इज योर पर्सनैलिटी असेसमेंट. आप कर क्या रहे हो, अपनी नॉलेज बढ़ाए जा रहे हो, पर्सनैलिटी पे कोई काम ही नहीं कर रहा. आप समझिए, इट इज नॉट, अगर नॉलेज टेस्ट होता तो मैं रिटन पेपर लेके आप लोगों का करवा लेती. व्हाई वुड हैव स्पेंड सो मच टाइम. इट इज ऑल अबाउट योर पर्सनालिटी, बट नोबडी इज वर्किंग ऑन दैट, नोबडी इज असेसिंग ऑन दैट. तो बच्चा ग्राउंड पे तो आप काम ही नहीं कर रहे हो. जैसे ही SSB आते, सबसे पहले स्टोरी लिखने आप शुरू कर देते, नहीं स्टोरी लिखना, वैट की प्रैक्टिस करना शुरू कर दो, है ना. उसके बाद जनरल नॉलेज पे एकदम लग जाएंगे. 1 महीने के अंदर कितना करंट अफेयर सीख लोगे तुम, कितना सीख सकते हो. और दे आर नॉट, और वो वहां पे क्यों पूछ रहे हैं करंट अफेयर्स? इट्स नॉट टू चेक योर अवेयरनेस और योर जनरल नॉलेज की बच्चे में कितनी जी यार, जस्ट टू चेक. अगर किसी बच्चे को आज रशिया और यूक्रेन की वॉर के बारे में नहीं पता, फार्मर्स बिल के बारे में नहीं पता, तो बच्चा इसका मतलब ये थोड़ी आपकी जीके कमजोर है, इसका मतलब ये आपकी पर्सनैलिटी कमजोर है. बंदा ही नकली है यार, उसको यही नहीं पता कि उसके चारों तरफ क्या हो रहा है. What kind of person is he? So they are not, you know, there to assess your GK. They are there to whether you are aware of not, journal awareness, कि आपका नाक खुले है या नहीं, इस बच्चे के चारों तरफ इसको पता है या नहीं, जस्ट टू सी योर बेसिक्स. अगर बेसिकली आपके अंदर आदत है वो, आपकी पर्सनालिटी में, डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है 15 मिनट, 10 मिनट न्यूज सुन ली, तो रट्टे मारने की क्या जरूरत है यार. आपको ऑलरेडी पता होगा व्हाट दिस इज ऑल अबाउट. सो दैट इज द बेसिक्स. तो बच्चे बेसिक्स पे तो काम नहीं करते हैं, बिना बेसिक्स के तो फौज नहीं चलती है. आपको पता है फौज ऑलवेज वर्क्स ऑन बेसिक्स. बच्चों, जब हम अकेडमी में जाते हैं ना, सबसे पहले हमें पता है क्या सिखाया जाता है,
यूनिफॉर्म कैसे पहननी है, बेड कैसे बनाना है, मच्छरदानी कैसे लगानी है, छुरी कांटा कैसे पकड़ना है, ऑल थिंग बेसिक्स. और मेरे बच्चे बेसिक्स पे काम नहीं करते हैं. बेसिक्स इज नॉट राइटिंग स्टोरी, बेसिक्स इज राइट वर्किंग ऑन योर रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स विच यू नेवर डू दैट. जिस बच्चे को अपने थॉट्स पेपर पे लिखने आ गए, उसको स्टोरी बनाने में क्या दिक्कत है? आप सोच के देखिए, वहां सिर्फ 12 स्टोरीज लिखनी है ना. दे वांट टू असेस योर पर्सनालिटी. आप कितने कितने साल के हो? 18, 19, 20 साल के. क्या अपनी 20 साल की जिंदगी से आप 10 इंसिडेंट नहीं निकाल सकते जो उन पिक्चर से रिलेट करें? सोच के देखो, व्हाई इट इज सो डिफिकल्ट दैट यू हैव टू रीड सो मच और प्रिपेयर सो मच. You all are working in the wrong directions, mere bachcho. Overload of information is not good. That is the problem which is happening in today's world with these students. Aapki original personality aap unko dikhai nahi paate ho. There are no right answer and no wrong answer at SSB, bachcho. It is not what you say over there. It is what how you say. That is more important. Hum us pe kaam hi nahi karte. चाहिए कम्युनिकेशन स्किल्स. अब कम्युनिकेशन स्किल्स एक महीने में तो नहीं सीखी जा सकती. 10 दिन के अंदर किसी के पास चले जाओ बच्चा, कोई कितना बड़ा धुरंधर हो, कोई 10 दिन की कोचिंग इंस्टीट्यूशन आपको नहीं सिखा सकती. एक महीने में भी नहीं सिखा सकता बच्चों. यू नीड टाइम फॉर दैट, यू नीड एफर्ट्स फॉर दैट, यू नीड टू वर्क ऑन योर बेसिक्स, बट दैट वी आर नॉट डूइंग इट. सो टूडे आई विल बी क्लैरिफाइंग ऑल योर डाउट्स. आज मैं बेसिक बताती हूँ कि बच्चों ये स्क्रीनिंग के अंदर ये होता है, ऐसे बेसिक्स पे काम करना है. साइकोलॉजिकल टेस्टिंग के अंदर ये होता है, ऐसे बेसिक्स पे काम करना है. GTO के अंदर ये होता है, इसके ऐसे बेसिक्स पे काम करना है. और पर्सनल इंटरव्यू के अंदर ये होता है और इसके ऐसे बेसिक्स पे काम करना है. मैं टेस्ट की बहुत डिटेल्स में नहीं जा पाऊंगी बिकॉज ऑफ द लैक ऑफ टाइम बच्चा, बट स्टिल आई विल ट्राई टू गिव यू अ ओवरव्यू ऑफ टेस्ट इन दिस कमिंग हाफ एन आवर. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? आई होप तुम लोगों को समझ में आ रहा है. ऊपर से तो नहीं जा रहा? नहीं, चलो फिर ठीक, चलो शाबाश. ठीक है, नाउ कमिंग टू द फर्स्ट बच्चो स्टेट. एसएसबी में होता क्या है? एसएसबी के अंदर डिफरेंट स्टेजेस होती है. स्टेज वन होती है जिसको हम बोलते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट. अब 100 से ज्यादा बच्चे रिपोर्ट करते हैं एसएसबी सेंटर के अंदर, बट वो सबको नहीं रख सकते हैं. तो इसलिए वो क्या करते हैं, पहले एक स्क्रीनिंग टेस्ट करते हैं छांटने के लिए. ठीक है, कि दे वॉन्ट टू कीप द बेस्ट फॉर नेक्स्ट 5 डेज सो दैट दे कैन असेस देम नाइसली ऑन देयर पर्सनैलिटी. ओके, सो जो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है वो स्टेज वन होता है. जो बच्चे स्क्रीनिंग टेस्ट क्लियर करते हैं, दे स्टे बैक एट एसएसबी फॉर नेक्स्ट 5 डेज फॉर फर्दर असेसमेंट. रेस्ट ऑफ देम सेम डे दे गोज बैक. दैट इज वट हैपन्स. फाइन, सो जैसे इसके अंदर 50-60% बच्चे छट जाते हैं बच्चों. Only 40-50% students stay back. आज मेरा गला थोड़ा खराब है इसलिए गर्म पानी पी रही हूँ. Sorry for that. Fine. Coming to the second is your जो बच्चे स्टेज वन रहते हैं, फिर वो बचे हुए नेक्स्ट 5 डेज रहते हैं. सेकेंड डे आपका होता है साइकोलॉजिकल टेस्टिंग. इज दैट क्लियर? साइकोलॉजिकल टेस्टिंग इज टू असेस योर अनकॉन्शियस माइंड. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? अनकॉन्शियस माइंड के अंदर आपकी क्या क्या चीजें हैं, दे वॉन्ट टू असेस दैट. सेकेंड डे होता है और थर्ड डे, यू नो, फर्स्ट डे आपका स्क्रीनिंग हो गया, सेकेंड डे आपका साइकोलॉजिकल टेस्टिंग हो गया, थर्ड और फोर्थ डे आपका GTO होता है जो फील्ड के अंदर चीजें होती हैं. ठीक है, वहां पे एक GTO होता है जो आपको असेस करता है. उसमें देखते हैं आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड, योर कॉन्शियस माइंड. क्लियर? तीसरी चीज होती है आपकी What? One-to-one interview, जिसमें probing करते हैं वो आपके subconscious mind को check करने के लिए कि बंदा कुछ गड़बड़ तो नहीं बोल रहा. So they assess all your 3 parts. How they are going to do it? They will assess your mind, what you think, through what? Through psychological testing. They will assess what you speak. है ना, आप बोलते क्या हो, थॉट्स क्या है आपके, कैसी बातें कर रहे हो थ्रू योर पर्सनल इंटरव्यू. दे विल असेस योर एक्शंस थ्रू GTO. तो माइंड, थॉट, एक्शंस, तीनों चीजें असेस कर देगी. अब आप चेक कितनी अच्छी स्टोरीज लिख लीजिए. समझ आ गए, बहुत अच्छी अंग्रेजी है, बहुत धुरंधर हो भाई, ठीक है, एवरीथिंग गुड, यू हैव रिटन अ वेरी गुड स्टोरीज, अंडरस्टूड. कुछ
ट्रेड्स वहां से निकल के आ गए, जीटीओ में भी बहुत अच्छा कर रहे हो, बट जो ट्रेड साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में निकल के आ रहे हैं दे आर नॉट मैचिंग विद योर जीटीओ. गॉट इट? तीसरा, पर्सनल इंटरव्यू के अंदर भी, मैम मैं तो बहुत अच्छा बोल के आया था, माई इंटरव्यू वेंट वेरी वेल, बट फिर भी मेरा पता नहीं क्यों नहीं हुआ. क्यों? क्योंकि तीनों के अंदर से कुछ और निकल गया. बिकॉज यू आर फेकिंग योर सेल्फ, यू हैव ओवर प्रिपेयर्ड योर सेल्फ. बच्चों जो अंदर से है वही निकलेगा वहां. जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड द बेसिक्स. व्हाई दिस फॉज इज डूइंग सो वेल यार? बिकॉज दे सेलेक्ट द क्रीम. ओनली 2%, ओनली 2% सेलेक्शन इज देयर. एंड में जो मेरिट में आते हैं 2-3% है सिलेक्शन रेट SSB का. सोचिए व्हाट योर जेन्युइननेस. आप बहुत अच्छा नहीं कर रहे हो जीटीओ के अंदर, कुछ साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में कुछ चीजें निकल के आ गई, थोड़े से एक दो ट्रेट्स बच्चे के नेगेटिव है, बट यू आर कंसिस्टेंट इन योर जीटीओ. वो सेम ट्रेट्स आपके जीटीओ में निकल के आए, सेम ट्रेट्स आपके पर्सनल इंटरव्यू में निकल के आए, स्टिल यू विल गेट रिकमेंडेड बिकॉज दे नो कि थ्रू ट्रेनिंग दे कैन ट्रेन यू ऑन दोज ट्रेट्स. एटलीस्ट बंदा फेक तो नहीं है, जेन्युइन तो है. Integrity, this organization works on integrity, bachcho. 99. Why is this forge is doing well? Aur aap honesty pe hi wo kar dete ho. Jo ho wo likhte nahi ho. To har jagah aapko kahaniyan banani padti hain. Har jagah aapko baatein banani padti hain. Aur wo baatein, wo kahaniyan, kahin na kahin clash aa jayega bachcho 5 din mein. Jo wahan log baithe hain na, they are very well experienced. Unko pata hai aap kahan se coaching leke aaye ho. Unko coaching center ka naam bhi pata chal jata hai kuch ka to. उनको पता है, ओ ये वाले बच्चे यहां से लेके आए होंगे, ये वाले बच्चे यहां से. साइकोलॉजिकल टेस्टिंग शी नोज. कितने देखती है आप जैसे बच्चों को, वो आप जैसे स्टोरी स्टार्ट करोगे, पता है कौन से गूगल बाबा से पढ़ी है, कौन सी किताब से पढ़ी है, SSB क्रैक से पढ़ी है ना, या अरिहंत की किताब साइकोलॉजिकल टेस्टिंग से आप तैयारी करके गए हो. दे नो एवरीथिंग, दे आर वेरी स्मार्ट. दैट इज व्हाई दे आर देयर टू असेस यू. व्हाट दे वांट फ्रॉम यू कि आप अपनी स्टोरीज लिखो, अपनी पर्सनालिटी उनको बताओ, अपने बारे में बताओ बच्चा. दे डोंट नीड परफेक्ट स्टूडेंट्स ओवर देयर. नोबडी इज परफेक्ट. तुम्हें क्या लगता है मैं परफेक्ट हूं? तुम्हें क्या, हमें पता है तुम परफेक्ट नहीं हो. तुम्हें क्या पता है जो इंटरव्यूइंग ऑफिसर वहां बैठा है वो परफेक्ट है? नोबडी इज परफेक्ट इन दिस वर्ल्ड. बशर्ते उन्हें क्या चाहिए, ऐसे बच्चे जिनको पता है यस Yes, these are the shortcomings in me, sir. And this is how, these are my weakness, sir. And this is how I'm working to improve on it, sir. Or genuinely, agar apni weakness pe tum daily kaam nahi kar rahe hoge, tum justify kar hi nahi sakte, bachche. Tum jis baat ko khud ko justify nahi kar sakte, kisi dusre ko kar sakte, bata. Jo baat tumhare dil se niklegi na, wo agle ke dil tak zarur pahunch jayegi. Ab bachche mere se poochte hain, ma'am, please, hum iska answer kya bataye? Why do you want to join Fauj? Bhai, main kya batau? तू बता, why do you want to join Fauj? Why are you asking me? The answer for Abhijit will be different from the answer of Deepak. The answer for Yogendra will be different from Sudhanshu. Yeah? You all are from different background. There are no right answer and wrong answer. All answer are right answer if they are your answer. If you're not faking it out. If it is from your background, from your experiences, from your life. बेटा, दे वॉन्ट टू नो यू, दैट्स इट. क्या मुश्किल अपने बारे में किसी को बताना? मुश्किल पता है क्यों है? हम खुद को ही नहीं समझते. हमें ये पता चले आलिया भट्ट ने क्या पहना, रणवीर सिंह क्या कर रहा है, मेरी पड़ोसन ने आज कौन सा टीवी लिया है नया, है ना. वी नो एवरीथिंग अबाउट एवरीवन्स, व्हाट इज हैपनिंग इन एवरीवन्स लाइफ, बट वी डोंट हैव टाइम टू सी हु वी आर. Why do we want it? What are our goals? What are our strengths? What are our weaknesses? Who are my best friend? Why my parents are working so hard for me? Have you ever thought of that? That is what they are going to ask you. Nothing else. वो आपको आपके बारे में पूछेंगे और किसी के बारे में नहीं, बच्चों. Start working on yourself. That is at most important. Clear to everyone. So, ये stages थी. Coming to stage one now. Screening test, बच्चों, ठीक है? Screening test के अंदर सबसे पहले दो तरह वो test लेते हैं आपके. One is your intelligence testing.
सेकेंड इज योर PPDT, जिसको बोलते हैं पिक्चर परसेप्शन एंड डिस्कशन टेस्ट. इज दैट क्लियर? फर्स्ट आपकी इंटेलिजेंस टेस्टिंग, जिसको बोलते हैं OIR, ऑफिसर्स इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट. बच्चों बेसिक टेस्ट होता है, जिसको हम रीजनिंग का टेस्ट भी बोलते हैं. आप कहीं के भी पेपर दोगे ना, नेट का एग्जाम देना है, या आपको बैंक पीओ का पेपर देना है, या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना है, आपको एसआई के एग्जाम के लिए कोई भी पेपर, एक बेसिक रीजनिंग का पेपर होता है, इट इज द सेम पेपर. कुछ इसके अंदर तिगड़म नहीं होती. सिंपल दो बुकलेट्स आती है, एक वर्बल टेस्टिंग की आती है, एक नॉन वर्बल टेस्टिंग की आती है. बच्चों वर्बल टेस्टिंग में क्या होता है, जैसे स्पेलिंग्स, ग्रामर, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, वर्बल डिडक्शंस, लॉजिकल वेन डायग्राम्स, रैंकिंग, ऑल दीज थिंग्स विल बी इन योर वर्बल रीजनिंग. सेकेंड नॉन वर्बल होता है, जिसमें क्लासिफिकेशन, सीरीज, इनकम्प्लीट पैटर्न्स, मिरर इमेजेस, बेसिक. बच्चों अब इसको तैयार करने के लिए प्रैक्टिस इज द की, और इसका कोई वो नहीं है. इसमें कोई सब्जेक्ट नॉलेज नहीं तैयार, मैक्सिमम इसमें कोई नेगेटिव वर्किंग नहीं होती. 40 क्वेश्चंस होते हैं, 40 40 दो बुकलेट्स के अंदर, 40 एक में, 40 एक में, 40 मिनट्स आपको दिया जाता है वो करने के. बच्चों प्रैक्टिस इज द की. जिसका SSB 2 महीने बाद आ रहा है, 3 महीने बाद आ रहा है, 1 महीने बाद आ रहा है, डेली प्रैक्टिस करो. जिसका SSB 6 महीने बाद आना है, साल बाद आना है, कोशिश करो हर हफ्ते में 2 से 3 सेट कर लिया करो. 2 से 3 वर्बल के कर लिया करो, 2 से 3 नॉन वर्बल के. वीकेंड्स पे टाइम निकाल के कर लिया करो, सो दैट यू आर इन टच विद दैट. इज दैट क्लियर टू एवरीवन? कोई किताब ले लो, अग्रवाल की ले लो, अरिहंत की ले लो, ऑल बुक्स आर गुड बुक्स. सिंपल वर्बल क्वेश्चंस हैं, जितने ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज्यादा, 40 के 40 करके आना. ठीक है, बहुत बच्चों को लगता है ये इंपॉर्टेंट नहीं है. बच्चों फाइनल मेरिट में एक एक नंबर इंपॉर्टेंट है. सोचो कितना दुख होता होगा, रिकमेंड हो गए और मेरिट में नहीं आ रहे हो, दोबारा से रिटर्न दो, दोबारा से SSB आएगा, बहुत बुरा लगता है. तो एक जान लगा दो जब SSB दे रहे हो, किसी टेस्ट को हल्के में नहीं लेना. ठीक है, कमिंग टू द सेकंड टेस्ट, PPDT, पिक्चर परसेप्शन एंड डिस्कशन टेस्ट. बच्चों सिंपल सा टेस्ट होता है, आपको एक हेजी पिक्चर दिखाते हैं 30 सेकंड के लिए. 4 मिनट आपको दिए जाते हैं एक स्टोरी लिखने के लिए. ठीक है, 4 मिनट्स आर गिवन टू यू टू राइट अ स्टोरी बेस्ड ऑन दैट पिक्चर. इज दैट क्लियर? अब वो क्या देखना चाह रहे हैं, ऑब्जर्वेशन. अब इसको क्या बोलते हैं, परसेप्शन. सुनो इसका मतलब तो समझो पहले. पिक्चर परसेप्शन, परसेप्शन का क्या मतलब होता है मेरे बच्चों? परसेप्शन का मतलब होता है व्हेन यू अटैच मीनिंग टू योर सेंसेशन. अब डॉग को देख के कितने बच्चों को प्यार आता है? बहुत बच्चों को प्यार आता होगा. कितनों को देख के डर लगता है? बहुत लोगों को देख के डर लगता होगा. अब डॉग तो डॉग है, सोच के देखो. ठीक है, किसी को प्यार आ रहा है, किसी को डर लग रहा है. व्हाई? तो हम ये कह सकते हैं कि डॉग इसमें डॉग का तो कुछ नहीं है. फ्यू पीपल विल, डॉग इज अ वेरी क्यूट एनिमल. फ्यू विल, नो, इट्स अ वेरी स्केरी आइटम. किस चीज पे डिपेंड कर रहा है? आपके पर्सनल एक्सपीरियंसेस पे. बच्चों ट्राई टू गेट इट. व्हेन यू अटैच मीनिंग टू योर सेंसेशन, जिसको बचपन में डॉग ने काटा होगा वो होगा, वो डरेगा हमेशा. जिसके घर में डॉग होगा, उसके साथ रहा होगा, वो हमेशा प्यार करेगा उसको. सोचो एक चीज को देखने का डिफरेंट नजरिया, दैट इज व्हाट दे वांट टू नो इन यू. एक पिक्चर को हर बच्चा अलग अलग ढंग से देखेगा. किस ढंग से देखेगा? आपके लाइफ के एक्सपीरियंसेस के हिसाब से. तो वो देखना चाह रहे हैं कि आपके लाइफ के एक्सपीरियंसेस क्या है, और आप क्या लिख रहे हो किताबों के अंदर, एक्सपीरियंसेस क्या है, दे डोंट वॉन्ट टू नो. So biggest mistakes you guys are doing, they want to see your unconscious mind and you are writing from your conscious mind. अब तुम जितनी भी stories पढ़ते हो बच्चों, सोच के देखो, है ना? You all are reading the stories, you all are preparing. Whenever students start preparing, they start reading the stories कि हम ऐसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे. जब तुम एक story पढ़ते हो, वो कहाँ जाती है? दिमाग में कहाँ जाएगी? वो पढ़ ली तो यहीं जाएगी, भेजे में ही जानी है वो, है ना? It stays with you, not consciously, but in your unconscious mind, because you have read it. और जब बच्चा एग्जाम में जाते हो ना, वहां जब प्रेशर पड़ता है टाइम का, वही स्टोरी निकल के आती है. अपना कुछ सोच ही नहीं पाते. That's the biggest blunder you guys are doing it. Biggest blunder, writing preconceived story which you have read it somewhere.
don't do it. Write the story from your past experience. Write your own story. That is very, very important. Practical story likho, bachcho. Rational story likho. Superhero nahi banane, Avengers nahi banane uske andar. Haan, idhar se Thor nikal ke aaya, idhar se Superman, Spider-Man, sab tod phod kar di bas. You're not too imaginative. They want to see a person like you, how you will react in certain situation. Aap ek story ko dekh ke kya samajh sakte ho? Simple. Positive message nikalna chahiye. Banda bahut negative to nahi hai. Simple. Start writing practices, bachcho. Not the story writing. Simple life experiences daily likhna shuru karte ho. Self journals. Apne aap nikal aayenge. 6 महीने लिख के देखो, लाइफ खुल जाएगी. लाइफ खुल जाएगी मेरे बच्चों. दिमाग में जब चीजें होती है ना, बहुत उलझने करती है. एक बार उसको लिखना शुरू करो, अपने आप सिंप्लीफाई होती चली जाती. मैथ्स का क्वेश्चन है, साइंस का कुछ नहीं आता हो, टेक्नोलॉजी वाली यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो, नहीं आता है तो क्या करते हो? लिख के देखते हो. जब लिख के देखते हो, समझ आ जाती है चीजें. ओके, इजी. लाइफ इज लाइक दैट ओनली. व्हेन योर थॉट्स स्टे इन योर माइंड, दे गेट कॉम्प्लिकेटेड. राइट देम ऑन अ पीस ऑफ अ पेपर और देखना कैसे सुलझते चले जाएंगे. यू विल गेट आंसर्स टू ऑल योर क्वेश्चन योरसेल्फ. किसी और के पास जाने की जरूरत नहीं है. यू विल गेट ऑल योर आंसर्स. दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यू एक बात बताऊं, सबसे ज्यादा ना तुम्हें यहां काम करने की जरूरत. जैसा सोचोगे वैसा फील करोगे, है ना? जैसा फील करोगे वैसा ही बिलीव करने लग जाओगे. जैसा बिलीव करोगे वैसे ही एक्शंस लेने लग जाओगे, वैसी पर्सनालिटी बन जाएगी. प्रॉब्लम कहां से हो रही है? सोचते ही ऐसा मेरे से नहीं होगा, ये तो मैं सीख ही नहीं सकता, हाय मैं कैसे करूंगा. अब ये सोचना जब शुरू कर दिया बच्चे ने, है ना, तो फील कैसा होता है? दिल बैठा बैठा रहता है, हाय मेरे से तो नहीं, हाय मेरा से तो नहीं. तीसरी चीज, आप बिलीव भी यही करने लग जाते हो अपने आप. और फिर जब बिलीव करने लग जाते हो तो कुछ काम ही नहीं करोगे, एक्शन ही नहीं लोगे. और फिर ये नेगेटिव लूप बन जाता है. फिर कोई एक्शन नहीं लोगे तो रिजल्ट्स बुरा आएगा, रिजल्ट बुरा आएगा तो वो सेम लूप बन जाएगा, फिर वैसा सोचोगे. दिस माइंड, ये बहुत तगड़ी चीज है मेरे बच्चे. योर माइंड वर्क्स ऑन इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल. जैसी इंफॉर्मेशन दोगे वैसी प्रोसेस करेगी. इंफॉर्मेशन तो तुम Amazon Prime देख देख के तुम्हें लग रहा है कि दुनिया आज ही बंद हो जाएगी सारी की सारी. नहीं बेटा, ऐसे बंद होनी होती तो खत्म ही हो चुके होते हैं. There are good and nice people also in this world. समझ आ रही है? जो देखोगे वही मिलेगा. Where you focus, your energy goes there only. So why not to focus on good things, यार? जिंदगी तो अच्छी चलानी है. अब नेगेटिव पे फोकस करके जब नेगेटिव ही मिल रही है, why to do? You know why it is required? If you're not getting anything from that, just try to be a little more positive. That is what they want to assess you during this. Is that clear to everyone? समझ में आ रहा है बच्चों? So that is, so ये PPTT story लिखना हो गया. तीसरी चीज होती है discussion बच्चों. हाँ, आपको उसके बाद the groups के अंदर बांट देंगे, ठीक है? पहले जैसे सब बच्चों ने स्टोरी लिखी, फिर 15-15 के ग्रुप्स बना देंगे. 15-15 के ग्रुप्स बनाने के बाद एक एक बच्चे को चांस दिया जाएगा टू नरेट योर स्टोरी विद इन 1 मिनट. यू नीड प्रैक्टिस फॉर दैट. तो डेली स्टोरी नरेशन की प्रैक्टिस करा करो बेटा. 1 मिनट के अंदर तुम सिर्फ जिस्ट बता सके हो. बैकग्राउंड क्या हुई, एक्शंस क्या लिए, आउटकम क्या हुआ. स्टोरी हमेशा फॉर्मेट, जैसे नोटिस राइटिंग का फॉर्मेट होता है ना, ऊपर हेड लिखा है, बॉडी लिखनी है, नीचे वो. सिमिलरली स्टोरी राइटिंग का भी फॉर्मेट होता है बेटा. एक लाइन के अंदर बैकग्राउंड लिखा, यू नो दिस वाज द प्रॉब्लम, दिस इज व्हाट इज हैपनिंग. एक लाइन के अंदर करेक्टर को डिफाइन कर दिया, ठीक है? 2 से 3 लाइन से ज्यादा मत लिया करो बच्चों, ठीक है? बैकग्राउंड भाई, व्हाई इट इज हैपनिंग, व्हाट मेन इज, व्हाट एक्शंस यू आर टेकिंग. उसी में तो आपकी पर्सनालिटी का पता चलेगा कि बच्चे में कितनी अच्छी टाइम मैनेजमेंट स्किल्स है, बच्चे में कितनी अच्छी लीडरशिप क्वालिटी है, बच्चा कितना इनिशिएटिव लेता है. दीज आर योर पर्सनालिटी ट्रेट्स विच दे वांट टू असेस यू. वो आपके एक्शन से पता चलेंगे. राइट 5 to 6 लाइंस इन दैट एक्शन जो मेन बॉडी है. फॉर एग्जाम्पल, अगर एक्सीडेंट हो गया किसी का तो आप कैसे कैसे एक्शन लोगे. ये बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीजें हैं बच्चों, ठीक है? अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप कैसे क्या क्या एक्शन लोगे. अगर आपको कोई कंपटीशन ऑर्गेनाइज करना है तो आप क्या क्या एक्शंस लोगे. दोज एक्शंस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है? राइट दैट 5 to 6 लाइन, आउटकम इन 1 to 2 लाइन. दैट्स द स्टैंडर्ड फॉर्मेट ऑफ राइटिंग अ स्टोरी.
एंड राइट इट फ्रॉम योर ओन एक्सपीरियंसेस. अगर खुद के एक्सपीरियंसेस अच्छे होंगे तो अच्छी लिख ही पाओगे. जिसने ऑलरेडी टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करी है कॉलेज के अंदर, 2 मिनट में लिख देगा, हाँ भाई मेरे को अपना क्या करना है, ये करना है, ये करना है, ये करना है. जो कॉलेज के अंदर पार्टिसिपेट करता है 2 मिनट के अंदर लिख देगा. जो खुद वेल ऑर्गेनाइज है, टाइम मैनेज करके सकता है 2 मिनट में. जो सारी जिंदगी लेट होता चलता है, जिंदगी में कुछ नहीं करता, वो कैसे लिखेगा? क्योंकि उसको आता ही नहीं है लिखना. So what you're doing in your day-to-day life, that will come. Psychological testing are very, you know, they are very standardized test. वो निकाल लेंगे आपके अंदर जो है. तो अपनी ओरिजिनल पर्सनालिटी पे काम करना शुरू कर दो बच्चों. SSB हुआ तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी हुआ तो जिंदगी जरूर अच्छी हो जाएगी. That I can assure you. That's more important. ठीक है. So after narrating your story within 1 minute, then they will give you a chance over there to discuss the story. And the complete group has to come to one conclusion. Ye sabse crucial hota hai. Sabko apna best dikhana hota hai. Best dikhane mein wahan machhi bazaar ban jata hai. Aur wo kar kyun rahe hain? Isiliye ki us machhi bazaar ke andar kaun heera nikal ke aata hai. Kitna cool rehta hai. Kitna kaam rehta hai. Aur usme bhi apne points देता है. इट इज नॉट आप कितनी बार बोल रहे हो, इट इज द क्वालिटी व्हाट यू आर स्पीकिंग. किस ढंग से बोल रहे हो, दूसरों को ज्यादा वो तो नहीं कर रहे. कितनी कम्युनिकेशन स्किल्स बच्चों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. एंड कम्युनिकेशन जस्ट डज नॉट मीन्स इंग्लिश, ये समझो. इट मीन्स मोर अंडरस्टैंडिंग अदर पर्सन, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है. Making them understand what you want to say, that is also very fine. That comes to the screening. Bahut important hota hai bachcha, tyari karo iski acche se, theek hai. Second come your psychological testing. Now beta, coming to the psychological testing, ye projective technique hai. They are very standardized test. Dekho, pure ka pura SSB unhone aisa design kiya hai. Wo pure SSB mein aapko stress denge kisi na kisi cheez ka. क्योंकि जब स्ट्रेस होता है ना, तभी असलियत निकल के आती है बाहर. बोला जाता है ना, एक चाय का कप है, अगर मैं इसमें पत्थर मारूंगी तो बाहर क्या निकलेगा? चाय. कॉफी होगी तो कॉफी. जो चीज अंदर होगी वही बाहर छलकेगी ना, तो आपके जो अंदर है वो निकलेगी. अब अंदर अगर पॉजिटिविटी है तो निकलेगी, अंदर से जेन्युइन हो तो निकलेगा, अंदर से अगर कोऑपरेटिव हो, दोस्तों के साथ हो तो निकलेगा. अंदर से ही अगर गड़बड़ है कि कोई देख रहा है तो मैं नंबर कमा रहा हूं, फिर तो भाई अंदर नेगेटिविटी कूट कूट के भरी है. हर प्रॉब्लम में से एक और प्रॉब्लम निकाल देते हो. क्लास में टीचर ने कहा हु विल डू इट, तब अपनी नजरें चुका के भाग जाते हो. कोई ग्रुप के अंदर कुछ काम मिल जाए, व्हाई वुड आई डू इट, व्हाई वुड आई डू इट, व्हाई ओनली आई डू इट. सच काइंड ऑफ एटीट्यूड इफ यू हैव, दैट विल इज गोइंग टू कम आउट इन योर SSB मेरे बच्चों. सो स्टार्ट वर्किंग ऑन दिस एटीट्यूड फर्स्ट, तभी साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में अच्छा करोगे. अब साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में स्टोरी राइटिंग तो प्रैक्टिस कर लेते हो, पर देखना क्या है उनको, व्हाट इज व्हाई दे आर, व्हाट दे वांट टू सी एट योर साइकोलॉजिकल टेस्टिंग. कितना पॉजिटिव बंदा है, कितना लाइवली बंदा है, मेंटली हेल्दी बंदा है, कोई आपको फोबियाज तो नहीं है, किसी चीज का डर तो नहीं है. बहुत बड़ी चीज होती है व्हाट दे वांट टू सी इन योर साइकोलॉजिकल टेस्टिंग. और वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से निकल के आ जाती है बच्चों. देखो तो चार टेस्ट लेते हैं. फर्स्ट जो टेस्ट होता है उसको बोलते हैं थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट. उसके अंदर आपको 12 स्टोरीज लिखनी पड़ती है, सेम स्पीड से. 30 सेकेंड एक पिक्चर दिखाएंगे, बट क्लियर पिक्चर दिखाएंगे. 4 मिनट्स देंगे एक स्टोरी लिखने के लिए. मोमेंट सेकेंड पिक्चर विल कम, 30 सेकेंड, 4 मिनट. तीसरी पिक्चर 30 सेकेंड, 4 मिनट. तीसरी चौथी तक तो सबके आइडियाज बड़े घूम घूम के निकलते हैं. उसके बाद जब स्ट्रेस होता है फिर असलियत निकलनी शुरू हो जाती है. 5th स्टोरी में, 6th स्टोरी में, 7th स्टोरी में, 8th स्टोरी में, 9th, 10th, 11th and 12th विल बी अ ब्लैंक स्टोरी विच यू कैन प्रैक्टिस. 12th स्टोरी इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ये सबसे ज्यादा इंसाइट देती है आपकी पर्सनालिटी के बारे में. बिकॉज चाइल्ड इज एक्सपेक्टेड टू राइट व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ इन योर लाइफ, व्हाट इज योर अल्टीमेट एम गोल, व्हाट इज दैट वन थिंग, दैट इज व्हाट यू आर एक्सपेक्टेड टू राइट इन दैट मेरे बच्चों. सो व्हेन इट कम्स, दो गोल्डन रूल है बच्चों स्टोरी राइटिंग के. फर्स्ट थिंग राइट, यू नो
हम दोनों, हम सबके पास दो एस्पेक्ट है पर्सनालिटी के, पॉजिटिव एक नेगेटिव। नेगेटिव को घर छोड़ जाना, जब एसएसबी के लिए जाओ मम्मी को बोलना, सारी नेगेटिविटी बेचारी वही देखती है तुम्हारी, सारा गुस्सा उसी पे निकलता है ना। अपना मम्मी को ही दे जाना, कह दो मम्मी रखो इसको थोड़े दिन संभाल के, मैं आता हूँ 4-5 दिन बाद रिकमेंड होके। सो टेक ऑन योर पॉजिटिव एस्पेक्ट टू दैट एसएसबी, वेरी मच रिक्वायर्ड बच्चों, ठीक है। सेकेंड थिंग, दे डोंट वॉन्ट मार्वल करेक्टर ओवर देयर, सुपर हीरोज नहीं चाहिए उनको, समझ आ गए। इन देयर स्टोरीज दे वॉन्ट अ नॉर्मल ह्यूमन बींग, अ रैशनल स्टोरी। वेरी, दो ही चीजें जो लिख रहे हो अपने बारे में लिख दो, बहुत अच्छा करोगे, ठीक है। दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कमिंग टू द सेकेंड टेस्ट, सेकेंड टेस्ट इज वर्ड एसोसिएशन टेस्ट। 15 सेकेंड दिए जाते हैं सिर्फ, 60 वर्ड्स होते हैं आपके पास। 15 सेकेंड में वर्ड देखना है, एक सेंटेंस लिखना है, देन द सेकेंड वर्ड विल कम, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, 60 वर्ड्स 15 मिनट के अंदर आपको सबके ऊपर सेंटेंसेस बनाने होते हैं। फर्स्ट थिंग कमिंग टू योर माइंड इज एक्सपेक्टेड। तीसरा टेस्ट, सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट, इस सिचुएशन में आप कैसे रिएक्ट। तो इसमें बुकलेट दी जाती है, 60 सिचुएशंस आपको दी जाएंगी और आपसे एक्सपेक्टेड है उन 60 सिचुएशन के ऊपर आप लिखो हाउ यू आर गोइंग टू रिएक्ट। इज दैट क्लियर बच्चों? बेसिक्स है बिल्कुल, ठीक है। जैसे रिएक्ट करोगे, बहुत ही है, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग कैसे रिएक्ट करेगा यार, ये हो गया है तो आप फर्स्ट थिंग क्या करोगे, फर्स्ट रिएक्शन दे एक्सपेक्ट, जितना ज्यादा कर सकते हो उतनी रिएक्शंस कंप्लीट किया, ठीक है। फोर्थ होता है सेल्फ डिस्क्रिप्शन, दे वॉन्ट टू नो वट यू थिंक, दैट वॉट योर पेरेंट्स थिंक अबाउट यू, what your teacher thinks about you, what your friends thinks about you, and what you think about yourself. बहुत important है बच्चों, personal interviewer इसी से पूछेगा, यहाँ तो कुछ लिख रहे हो वहां जाके कुछ बोल रहे हो, so हर चीज clash करेगी। और जब झूठ बोलोगे तो कहीं ना कहीं पकड़े जाओगे, सच बोलोगे तो कहीं डरने की जरूरत ही नहीं है, because जो लिखा है वही होगा। so whatsoever you are writing anywhere, it needs to be genuine and true बच्चा, then only you would be able to do well at your SSB. That's the crux. So psychological testing के अंदर बच्चा, rather than just start writing and practicing, start on working on your inner self. Inner self is your positive attitude. वो तो है ही नहीं जी, पूरा दिन निकल जाता है हमारा 3 cancers of life I said, compare करने में है। उसके पास पता है नया iPhone 14 आ गया, Pro भी ले लिया यार, उसके पास नाइकी के जूते हैं, उसने अभी मैंगो की यार नया टॉप लिया है, पूरा दिन वो उसने ये किया, उसने वो किया, उसने ये किया, और ये कंपैरिजन हमारे अंदर नेगेटिविटी भर देता है। दूसरी चीज कंप्लेन, आज ये नहीं है, आज वो नहीं है, आज लाइट नहीं है, आज वो नहीं है। तीसरी क्रिटिसाइजिंग, इन 3 cancers ने हमारी जिंदगी की सारी पॉजिटिविटी को कहीं घबरा के, मतलब बंद करके रखती है। स्टॉप डूइंग दैट, चेंज योर फोकस, स्टार्ट वर्किंग ऑन। किसी भी प्रॉब्लम से ना प्रॉब्लम मत निकाला, ट्राई टू फाइंड सोल्यूशन। एवरी प्रॉब्लम हैज अ सोल्यूशन। ये डेली प्रैक्टिस करना शुरू करोगे डेली लाइफ में, जब घर में कोई प्रॉब्लम होती है, क्लास में कोई प्रॉब्लम होती है, देन ओनली यू वुड बी एबल टू बिल्ड ऑन दैट पर्सनालिटी। फाइन, नेक्स्ट ये होता है साइकोलॉजिकल। नेक्स्ट है आपका बच्चों GTO। वेरी, GTO होता है ग्रुप। ग्रुप में बंदा क्या कर रहा है इज द मोस्ट, देयर इज नो आई इन फौज, इट्स ऑल अबाउट वी। कारगिल नहीं जीत सकते थे आई के ऊपर होता, इट्स ऑल अबाउट वी एज अ टीम। सो जितनी भी टेस्टिंग होगी वहां पे GTO की इंस्ट्रक्शंस बहुत क्लियर होती है बच्चों। पहला टेस्ट ग्रुप डिस्कशन, 2 टॉपिक दिए जाएंगे, एक करंट अफेयर के ऊपर होता है, एक सोशल टॉपिक होता है, आपको उसके ऊपर ग्रुप के अंदर डिस्कस करो। कई बार टॉपिक नहीं भी होता, दिमाग तो है, 3 बंदों का सुनकर चौथी बार कोई पॉइंट बना के बोल दो उसको। ग्रुप डिस्कशन में बेस्ट थिंग होती है यू शुड बी एक्टिव, जितनी बार ज्यादा बार पार्टिसिपेट कर सको। अगर आपको 1 मिनट बोलना है तो कोशिश करो कि आप 20-20 seconds बोल रहे हो 3 बार, मैक्सिमम पार्टिसिपेट करने की कोशिश करो बच्चों उसके अंदर, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सेकेंड टेस्ट होते हैं वहां पे ऑब्स्टेकल के ऊपर, ठीक है। बहुत सारी चीजें होंगी आपको, प्रोग्रेसिव ग्रुप टास्क, हाफ ग्रुप टास्क, कमांड टास्क, डिफरेंट ऑब्स्टेकल लगा देते हैं। इंस्ट्रक्शंस ध्यान से सुन लो,
रूल ब्रेक मत करो और उनको पूरा करते बच्चो, नॉर्मल दिमाग की चीजें हैं, इतनी प्रैक्टिस इतनी रिहर्सल्स करके जाते हैं और उनको पता चल जाता है, दे विल असेस यू अकॉर्डिंगली कि बच्चा कोचिंग लेके आया इसने पहले टेस्ट किए हुए। कितने बच्चे रिपीटर्स होते हैं, 40 मतलब 14 टाइम्स जाते हैं ऐसे, तो जो रिपीटर को अगर एक बार साइकोलॉजिकल वो सारी टेस्टिंग आ गई तो उसको हो जाना चाहिए अगली बार सेलेक्ट, नहीं होते ना, बिकॉज दे आर जस्ट प्रिपेयरिंग फॉर दैट, नॉट ऑन द इनर पर्सनैलिटी। What you need to work upon on the ground, mere bachcho, that is the utmost important thing. Make best use of your college days, of your university days. Work on ground, build on those qualities. Fill your PIQ form, ki bande ko dekh ke lage, haan bhai, kuch gajab personality andar aane wali hai. Yahan bhi karta tha, ye bhi karta tha, ye bhi karta tha, wow. और जब ये सारी चीजें काम करोगे अपने आप ऑयल क्यूब बिल्ट होते चले जाएंगे, एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की जरूरत ही नहीं है किसी को, कोई डेफिनेशन पढ़ने की जरूरत नहीं। दैट इज हाउ योर जीटीओ गोज इन द फील्ड, थर्ड और फोर्थ डे चलता है वो, ठीक है। उसमें लेक्चरेट भी होता है, उसके अंदर ग्रुप ऑब्स्टेकल टास्क भी होते हैं, इंडिविजुअल थोड़ा फिजिकल्स करना शुरू करो, रनिंग करनी शुरू करो, पुशअप्स लगाने शुरू करो, पुलअप्स लगाने शुरू करो हल्के हल्के, ठीक है, सिटअप्स लगाओ, पुशअप्स लगाओ, बाजू में थोड़ी स्ट्रेंथ होनी चाहिए, मंकी रोप वगैरह होता है, बेसिक्स होता है, बहुत ज्यादा नहीं होता। फिजिकल से ज्यादा बच्चों मेंटल स्टेमिना विच इज रिक्वायर्ड। फाइन, लास्ट होता है पर्सनल इंटरव्यू, वन टू वन इंटरव्यू, ठीक है, वो होता है। अब देखो आपका सबसे ज्यादा होता है साइकोलॉजिकल टेस्टिंग जो 2.5 घंटे का होता है, फिर जीटीओ 8 से 9 घंटे लगते हैं, 4-5 घंटे एक दिन होता है, 4-5 घंटे अगले दिन होता है, फिर होता है पर्सनल इंटरव्यू, सबसे कम टाइम के लिए होता है बट बहुत इंपॉर्टेंट। इसमें आपसे पूछा जाएगा आपके बारे में, एनीथिंग और एवरीथिंग विच यू राइट इन योर पीआईक्यू फॉर्म, दे विल आस्क यू क्वेश्चंस फ्रॉम दैट। तो उसमें कोई भी फेक इंफॉर्मेशन मत लिखो व्हेन यू आर गोइंग टू फिल योर पीआईक्यू फॉर्म आफ्टर योर स्क्रीनिंग टेस्ट। बच्चों राइट द इंफॉर्मेशन, बिल्ड ऑन योर पीआईक्यू फॉर्म व्हेन यू आर इन कॉलेज। इफ दे आस्क यू वेयर डिड ऑल योर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, तो आपके पास होनी चाहिए, है ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी पोजिशन आपके पास होना चाहिए, यार आई वॉज द डिपार्टमेंट रिप्रेजेंटेटिव, मैं वहां पे था, मैं उसका मैनेजर था, मैं कोऑर्डिनेटर थी उस इवेंट की, मैं ये करती थी उस इवेंट के अंदर। सो ऑल दीज थिंग्स आर गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट। पीआईक्यू फॉर्म तो स्ट्रॉन्ग करेगी, क्वालिटीज भी तो बिल्ड करेगी मेरे बच्चों। जो स्पोर्ट्स भी कर रहा है, स्पोर्ट्स वाला जो बच्चा है, सोच के देखो वो जिस ढंग से चलता है यार, वो डिफरेंट हो जाती है, चाल ही अलग हो जाती है, वॉक ही अलग हो जाती है ना। जब आप फिजिकली फिट हो तो अपने आप ही कॉन्फिडेंस निकल के आता है। सो ये जो चीजें होती है ना, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी टाइम तो लेती है बच्चों, बट ऑयल क्यों भी बिल्ड करती है। टाइम मैनेजमेंट, अगर आप सोचो कोई आपको बना दिया कोऑर्डिनेटर, बना दिया भाई चलो फ्रेशर्स करानी है, सब माइक होल्ड करोगे, इनवाइट भेजोगे, बनाओगे, ग्रुप को बुलाओगे, यही सारी चीजें है। साइकोलॉजिकल टेस्टिंग में भी लिख पाओगे, जीटीओ में भी अच्छा करोगे, क्योंकि ग्रुप आपको पता है एक दूसरों से काम कैसे करवाना है, कभी ऑन ग्राउंड ही नहीं किया तो फिर वहां जाके कैसे करोगे मेरे बच्चों। स्टार्ट वर्किंग ऑन ग्राउंड, दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। ओएलक्यूज आई थिंक टाइम इज वेरी लेस, चलो मैं फटाफट कवर करती हूँ, ठीक है। जब मैं प्रोग्राम रन करती हूँ ना, आई टेल यू बच्चों, ठीक है, आई एम ऑल्सो रनिंग अ एसएसबी गाइडेंस प्रोग्राम, ठीक है। जब मैंने ये मॉड्यूल बनाया ना, दो आई हैव नेवर स्टेटेड बट आई एम अ साइकोलॉजी, आई हैव डन माय पीएचडी इन साइकोलॉजी एंड आई एम अ पैशनेट टीचर। मुझे ऐसा लगता है किसी को कुछ भी आए, कौन क्या समझा पाता है इज द अटमोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, है ना। फॉर दैट आई थिंक दैट स्किल आई हैव, आई कनेक्ट टू माई स्टूडेंट एंड दैट्स माई पैशन, वट एवर लिटल आई एम डूइंग इट। So when it comes to that, बच्चों तो मॉड्यूल 5 है देखो। When it comes to OLQ ना, बच्चा एक एक डेफिनेशन पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक ओवरऑल पर्सनैलिटी वो आपके अंदर देख रहे हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज क्या है उसकी, स्टार्ट वर्किंग ऑन योर पॉजिटिव एटीट्यूड, बिल्ड योर पॉजिटिविटी। इतनी प्रैक्टिस कर दो डे टू डे लाइफ में पॉजिटिविटी, इतना स्टेमिना, जैसे एथलीट करते हैं ना फिजिकल स्टेमिना पे, है ना, दे आर वर्किंग, और जब फाइनल होता है, फाइनल रन होता है, तो वो सारा स्टेमिना काम आता है। तो आपका पॉजिटिविटी का इतना स्टेमिना होना चाहिए कि फाइनल जब प्रेशर में हो गया ना एसएसबी में, तो वही निकल के आएगा, चाहे कोई कुछ कह ले। सो दैट इज व्हाट, एंड यू रियली नीड टू वर्क, इट्स अ स्किल, आपको मेहनत करने की जरूरत है बच्चों, डे टू डे लाइफ में कॉन्शियस एफर्ट्स लगाने की जरूरत है। जैसे साइकिलिंग सीखते हो, स्विमिंग सीखते हो, बिना सीखे आएगी, नहीं प्रैक्टिस करोगे, नहीं आती ना, तो पॉजिटिविटी भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी डेली उठ के, डेली सुबह सोचना आज का दिन ऐसा होगा और ऐसा ही करूंगा। जब प्रॉब्लम होगी तो मम्मी को
दूसरी प्रॉब्लम नहीं बताऊंगा, उसका एक सॉल्यूशन बताऊंगा. दैट्स व्हाट इज रिक्वायर्ड. प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड इन योर लाइफ बच्चों, अल्टीमेट की टू हैप्पीनेस. जिसको लगता है मेरी जिंदगी अच्छी नहीं है, एक रात पीजीआई में काट के आ जाना चंडीगढ़ जाके, या दिल्ली एम्स में काट लेना. गाना गाते हुए आओगे, दुनिया में इतना गम है, मेरा गम कितना कम है. दुनिया का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया. ओ माय गॉड, सच अ ब्लेस्ड लाइफ वी हैव. तो जिसको लगता है कि मेरे पास अच्छे माँ बाप नहीं है, मेरी जिंदगी अच्छी नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, बेटा जो तुम्हारे पास है इस टाइम, अगर मेरे को बैठ के सुन पा रहे हो, देख पा रहे हो, सो आप हिंदुस्तान की तो टॉप 10 से 15 पॉपुलेशन के अंदर हो. मोबाइल हाथ में है, छत पे छत है, खाना मम्मी देती है, और क्या चाहिए यार जिंदगी में. अपने पे भी काम नहीं हो रहा. सो दैट फर्स्ट थिंग. सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, बच्चों कुछ क्वालिटीज देखना चाहते हैं जिसपे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता. Selflessness. This organization works on it. Your country comes first, then the menu command, you yourself is at the end. तो जब ग्रुप में होते हो ना बच्चों, कई बार अपने आप को मार लिया करो अपने ग्रुप के लिए. कोई बड़ी चीज नहीं, कोई बड़ी चीज नहीं है. जो गिविंग में मजा है ना, सुकून में, ये आजकल पता नहीं यंग जनरेशन ने सेल्फ लव का कौन सा कंसेप्ट चला दिया. बेटा जो देने में मजा है ना, वो लेने में कभी भी नहीं. करके देख लेना, अपने आप पॉजिटिविटी आ जाएगी. तीसरी चीज इंटीग्रिटी. छोटी सी चीज पे हम झूठ बोल जाते हैं. मम्मी ने ये बोला, क्या मम्मी रातों रात तुम्हें कोई सजाए मौत सुना देगा अगर तुम वो चीज बोल दोगे? इट हैपेंस और इट बिकम्स योर लाइफस्टाइल. आपको पता भी नहीं चलता, चलते चलते झूठ बोल देते हो आजकल. नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही कह रहा था. ऐसे ही कहने का क्या मतलब है? नहीं नहीं मैं तो मजाक कर रहा था. ये कौन सा मजाक है? इट बिकम्स अ पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी. और ये मजाक करने की आदत आपकी एसएसबी में निकल निकल के आती है. भाई क्लास में क्यों लेट आए बता दो सर, लेट हो गया, लेट उठा, ब्रेकफास्ट लेट किया, लेट आए. इट बिकम्स, मेक इट अ हैबिट. चौथी चीज मोस्ट इंपॉर्टेंट, अडैप्टेबिलिटी. मैं अगर बच्चों को ना, व्हेन आई वाज टीचिंग इन दिल्ली यूनिवर्सिटी, कभी ये बोल दूं ना, बच्चों आज ये वाली क्लास इधर नहीं उधर लेंगे, समझो है ना, उस कमरे में एसी नहीं है, लैब में एसी होता है, दूसरे कमरे, ऐसा लगता है जैसे मैंने किडनी मांग ली उनकी, क्लास चेंज करने के लिए नहीं कहा. मतलब अडैप्टेबिलिटी नाम की चीज ही नहीं है. क्लास बदलते इतना अफसोस होता है. घर में गेस्ट आ जाए और मम्मी ये कह दे, आज बेटा थोड़ा एडजस्ट कर लेना, ऐसे सोचते हो, हाय रब्बा कब मेरी बुआ जाएगी, कब मेरी मौसी जाएगी, है ना. यू ऑल थिंक इन द सेम वे. बच्चा अडैप्टेबिलिटी इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, स्टार्ट डूइंग इन डे टू डे लाइफ. कॉम्युनिकेशन स्किल्स, मेरी जान, इसके बिना चाहे कितने अच्छे हो, किसी को बताना नहीं आएगा ना, कुछ नहीं कर सकते एसएसबी में. It's the most important thing which you really want to work upon. Our communication skill is not about English. English is just a language. Communication skill is an art. अगर सीखनी है मेरे बच्चों, तो पहले अपनी लैंग्वेज में सीखना शुरू करो. समझो इस बात को. अगर मैं यही वाली चीज आपको साथ ऐसे समझाऊं, okay, psychological tests are administered on the second day of the 5-day testing schedule that takes place at SSB. These tests are based on the scientific procedure project. English to main bol rahi hu na? Bol rahi hu na? Kisko samajh mein aaya? Words only play 7% roles at communication skill. Rest is your voice. Modulation of voice. Start working on that. Your facial expressions, your body gesture. These are important things. Ispe hum kaam hi nahi karte. इंग्लिश पे साइड बाय साइड करे जाओ. बेटा एक 4 साल का बच्चा पेपा पिग देख के जब फॉरेन एक्सेंट बोल सकता है, यार ये तो तुम्हारी करियर का सवाल है. 6 महीने एक बार करके तो देखो. रीड, राइट, लिसन, स्पीक, वॉच, देखो कैसे इंग्लिश नहीं आती. मेक इट योर प्रायोरिटी. प्रायोरिटी में जब तक तुम्हारी ये चीजें नहीं होंगी, यू आर नॉट गोइंग टू डू वेल एट ऑल. जो भी जिंदगी में रिजल्ट्स आएंगे, तुम्हारी प्रायोरिटी के हिसाब से आएंगे. अब प्रायोरिटी मोबाइल है, प्रायोरिटी गर्लफ्रेंड है, प्रायोरिटी बॉयफ्रेंड है, सबके लिए टाइम निकाल लेते हो. झूठ तो नहीं बोल रही मैं, निकाल लेते हो ना. चाहे कितना भी बिजी हो, उनके लिए टाइम जरूर निकालो. अगर प्रायोरिटी कम्युनिकेशन स्किल्स हो जाएगी, अगर प्रायोरिटी फिजिकल फिटनेस हो जाएगी, आई एम श्योर उसके लिए भी टाइम निकालोगे. दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती तुम, बशर्ते तुम्हें अपनी प्रायोरिटीज चेंज करने की जरूरत है. So that's it. And last is the mental stamina, mere bachcho. Physical stamina is just what. Agar bharti hona hai, recruit hona hai, to physical stamina is more important, mere bachcho. Theek hai, fir race lagao, first aana hai. But agar as an officer fauj ke andar jana hai, physical is a part.
ट्रेनिंग में सिखा देंगे तुम्हें, बेसिक्स कर लो बस, रेस्ट इज योर मेंटल स्टेमिना. और मेंटल स्टेमिना को बिल्ड करने का एक ही तरीका है बच्चा, यू हैव टू कम आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन. सुबह जब अलार्म स्नूज करना बंद कर दोगे, वहां से जीत पाना शुरू करते हो अपने दिमाग पे. समझ आ रहे हो? जब झिझक हो रही है किसी को बोलने में, जब टीचर कह रहा है मेरे को प्रेजेंटेशन देनी है, हाय मेरी अंग्रेजी तो खराब है, जिस दिन उस दिन वो पकड़ लिया ना उस कंफर्ट जोन से बाहर आ गए, कोई बात नहीं आज ही मौका है सीखने का, एसएसबी में अच्छा करूंगा. कम आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन. दुनिया मजाक उड़ा रही है, उड़ा लेने दो. दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, एंड में जो तुम सीख के जाओगे, दैट इज गोइंग टू स्टे विद योर लाइफ फॉर द होल लाइफ. दैट इज व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो दीज स्किल्स पे काम करना शुरू करो बच्चों. सो व्हेन आई टेक माय सेशंस, पांच दिन में तो मैं बता देती हूँ बच्चों को, चार से पांच दिन में भी प्रोसीजर ये है. प्रोसीजर तो एसएसबी में एक बार एक्सपीरियंस लेके हर रिपीटर को पता चल जाता है, एक्सपीरियंस लेके आता है कि नहीं. मैं मोर फोकस करती हूँ ओएलक्यू बिल्डिंग, बिल्डिंग ऑन योर पर्सनैलिटी. सो पांच सेशंस, छह सेशंस होते हैं. फर्स्ट, बिल्डिंग ऑन योर पॉजिटिव एटीट्यूड, क्या काम करना है, कैसे काम करना है, क्यों काम करना है. सेकेंड, वर्किंग ऑन योर टाइम मैनेजमेंट स्किल्स. मेरे बच्चों सबके पास 24 घंटे हैं, स्टीव जॉब्स के पास भी, रतन टाटा के पास भी, उनकी प्रोडक्टिविटी देखो और तुम अपनी देखो. सो 24 घंटे में कौन क्या काम करता है, दैट इज गोइंग टू गेट यू द रिजल्ट. सो टाइम मैनेजमेंट इज द अटमोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, मैनेजमेंट स्किल्स. तीसरी, कम्युनिकेशन स्किल्स. वी वर्क अ लॉट ऑन कम्युनिकेशन स्किल्स. और कम्युनिकेशन बेटा किसी अंग्रेजी मीडियम के पास जाके 10 दिन के अंदर नहीं आएगी, है ना. इंग्लिश स्पीकिंग सीख रही है, इंग्लिश स्पीकिंग ऐसे नहीं आती कम्युनिकेशन स्किल्स बच्चों. तुम्हें एफर्ट्स लगाने हैं, तुम्हारा टाइम, तुम्हारी एनर्जी, तुम्हारे एफर्ट्स मांग रही है वो. तरीके हम बता सकते हैं. चौथी चीज, हैंडलिंग फेलियर. डर ये चीज का हाय नहीं हुआ तो, जिस दिन ये डर निकल जाएगा ना, देखना कॉन्फिडेंस कैसे निकल के आएगा, दिल में धक धक होनी बंद हो जाती है. सो दैट इज हाउ टू हैंडल योर फेलियर्स एंड हाउ टू बिल्ड ऑन योर रेजिलियंस. पांचवा, द मोस्ट, हाउ टू बिल्ड ऑन दैट प्लीजिंग पर्सनैलिटी. कुछ बच्चे ना भीड़ में अलग से नजर आते हैं, इसलिए नहीं उन्होंने मेकअप लगाया होता है, इसलिए नहीं, उनके चेहरे के ऊपर जो सुकून होता है वो कुछ अलग ही होते हैं, बिकॉज वो अंदर से करेक्टर से बहुत स्ट्रांग होते हैं. That is what they are looking in you. वो स्क्रीनिंग के अंदर जब छांटते हैं ना, तो जो बच्चा अंदर से है ना, वो चेहरे के ऊपर अपने आप नजर आएगा. अंदर से स्ट्रांग होने की जरूरत है, अंदर से सॉलिड हो मेरे बच्चों. That is what is required. और SSB की जर्नी इतनी ब्यूटीफुल है, अगर यहां नहीं भी होगा ना, लाइफ में जरूर अच्छा करोगे. दैट्स द अल्टीमेट एम. ये हमारी जिंदगी है, हमें बनानी है. हार्डवर्क हम कर सकते हैं तो हम अच्छी बना लेंगे. इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए अगले बंदे को जाके ये कह सको इंटरव्यू को, दिस इज व्हाट आई एम सर. आप लेते हो तो बहुत अच्छा हो, अदरवाइज यू आर गोइंग टू मिस अ जेम. मैं तो जहां भी रहूंगा अच्छा कर ही लूंगा, बिकॉज द काइंड ऑफ एफर्ट्स आई कैन पुट ऑन माई सेल्फ. मेरे बच्चा, मेहनत से बड़ी कोई चीज नहीं है और सेल्फ इंप्रूवमेंट से बड़ी कोई एडिक्शन नहीं है. इस पे एडिक्ट होना शुरू करना. मोबाइल पे हो जा रहे हो, पबजी पे हो जा रहे हो, इंस्टा पे हो जा रहे हो, कुछ नहीं मिलना. सेल्फ इंप्रूवमेंट पे होना शुरू करो. डोंट कंपेयर योर सेल्फ अदर. दूसरों से करोगे तो दुखी होगे. आज 2 किलोमीटर भागा हूं, अगले दिन 2.5 भागना है, चाहे कुछ हो जाए. 2.5 के बाद 3 पे जाना. 3 से जब 3.5 भागोगे, अलग ही जोश होगा, उस दिन नींद ही नहीं आएगी. 4 एक्स्ट्रा, हर चीज में एनर्जी डल जाती है जब तुम अपने टारगेट्स, आज इतनी इंग्लिश बोलनी है, आज इतनी और प्रैक्टिस, आज एक और प्रेजेंटेशन, आज एक और. व्हेन यू विल स्टार्ट इंप्रूविंग ऑन योरसेल्फ, दैट द ग्रेटेस्ट थिंग यू कैन डू विद योरसेल्फ. आई थिंक बहुत टाइम ले लिया मैंने तुम्हारा, आई एम सो सॉरी. चलो पूछो फटाफट, 5-7 मिनट है, 2-4 क्वेश्चन लिखो. और अगर नहीं है तो मैंने अपना चैट बॉक्स के अंदर इंस्टा अकाउंट और सब कुछ डाल दिया है. सेंड मी द क्वेरीज, जेन्युइन क्वेरीज, मैं पक्का एड्रेस करती हूँ. उसमें ये मत लिखा करो हेलो मैडम, हाउ आर यू मैडम. अब इतना टाइम नहीं है मैम के पास एक एक रिप्लाई करने का, हाउ आर यू मैडम. मैडम ठीक है भाई, तुम्हारी जेन्युइन क्वेरी पूछो. तो मेरे पास इंस्टा इनबॉक्स में जो भी जेन्युइन क्वेरी आती है, मैं जरूर आंसर करने की कोशिश करती हूँ बच्चों को. दैट इज रियली आई वुड लव टू डू. ठीक है, तो कोई और डाउट बचता है अभी मैं लेती हूँ और 5 मिनट में, अगर कोई और है. So you can send me back, WhatsApp पे भी मैंने नंबर भेजा है. All those, if you want to join the upcoming programs, तो मैं आपको अपने ग्रुप में डाल दूंगी. ठीक है, I have made my own community. वहाँ पे बच्चे आते रहते हैं, I keep sharing some tips or something, अगले programs की आपको पता चलता रहता है. So you all can do it. Fine, चलिए पूछिए. रितेश पूछ बेटा.
हाथ खड़ा किया, पूछ, अनम्यूट करो उसको ललित, और चैट बॉक्स में लिखवाओ उससे। ओके, प्लीज शेयर द लिंक अगेन। कहाँ गए भाई? हाँ मिल गया, इसमें है। रुको चलो कर रही हूँ, एक मिनट दो मुझे, आई शेयर द लिंक्स अगेन। यस पार्क मिल गया, सॉरी। कि तुम्हारी जनरेशन बहुत स्मार्ट है ये इस टेक्नोलॉजी में ना, हम जैसे तो अभी भी कंट्रोल वी दबा के करते हैं। हाँ हाँ जी हाँ, मैनी टाइम्स वी आर नॉट श्योर अबाउट योर पर्सनैलिटी मैम। बच्चा दीपक, अपने बारे में अगर तुम लोगों को जानना है ना बच्चों, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट SSB, आई एम टॉकिंग अबाउट लाइफ। जो बच्चा अपने आप को समझ लेता है, जान लेता है, इससे ज्यादा अच्छी चीज कुछ नहीं है। आप समझ रहे हो? अगर आपको अपनी अच्छी पर्सनैलिटी, सबसे पहले अपने आपको ना एक्सेप्ट करना, सेल्फ अवेयरनेस द फर्स्ट स्टेप, सेकेंड इज द सेल्फ एक्सेप्टेंस। सेल्फ अवेयरनेस कैसे आएगी बच्चों? डेली 5 मिनट 7 मिनट सोने से पहले अपने आप को टाइम, ठीक है, पूरे दिन में क्या हुआ लिखो। ये नहीं लिखना मैं सुबह उठा, ब्रश किया, बाथरूम गया, ब्रेकफास्ट किया, कॉलेज गया, कॉलेज से आया, लंच किया, आया, सो गया, शाम को उठा, खाना खा, ये नहीं लिखना। दैट्स नॉट अ सेल्फ जर्नल। यू नीड टू राइट व्हाट वाज द बेस्ट टाइम ऑफ द डे, व्हाट वाज द थिंग विच डिडंट गो एज पर प्लान, उसको मैं कैसे हैंडल करूंगा। दूसरी बार जब ये प्रॉब्लम होगी ना बच्चे, तो तुम्हें अपने आप पता चल जाएगा। एक महीना लिख के देखो, यू विल सी द चेंज। तुम्हें अपने बारे में कितनी सारी चीजें पता चलेगी। हाय, मैंने इस सिचुएशन में ऐसे रिएक्ट किया था, ये तो ठीक नहीं था। आई थिंक नेक्स्ट टाइम जब ऐसी सिचुएशन होगी, तुम एक बार लिख चुके हो ना, तो तुम्हें लगेगा आई शुड बी हैंडल, यू नो, आई शुड बी मोर केयरफुल व्हेन आई डू द सेम थिंग अगेन। कोई चीज अच्छी होती है, राइट इट डाउन, यू नो कि दिस इज माई स्ट्रेंथ, इसमें मैंने बहुत अच्छा किया आज। तो अपनी स्ट्रेंथ, अपनी वीकनेस खुद से पता चलती है। कुछ चीजें खुद से नहीं पता चलती, आस्क योर पेरेंट्स, आस्क योर टीचर्स, आस्क योर फ्रेंड, डोंट आस्क दोज पीपल हु आर नेगेटिव, जो वैसे ही बहुत क्रिटिक्स करते हैं ना, आस्क दोज हु आर वेरी लविंग, जो सच्ची चीजें बताते हैं, उनसे पूछो। कीप राइटिंग इट डाउन, कीप नोइंग योरसेल्फ मोर एंड मोर। और सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन बच्चा कभी खत्म नहीं होती। मुझे आज भी पता चलता हो मैं ये भी कर सकती हूँ, मैं ये भी कर सकती हूँ, ओ मेरे अंदर ये कमी भी है, हाय मैं बहुत इमोशनल हो जाती हूँ। सो दिस इज अ लाइफ लॉन्ग जर्नी, सो आदत बना लो इसको, ठीक है। गिव योरसेल्फ, कितना टाइम देते हो? 5 मिनट शांति से बैठे हो कभी? हाथ में मोबाइल है या सामने टीवी है? टीवी के रिमोट के सेल भी महीने में खत्म हो जाते हैं, ड्यूरा सेल भी ना, इतना टीवी को बदल देते हो। एक चीज दिमाग टिका ही नहीं सकते एक जगह, ये जनरेशन है ना बच्चों, बिकॉज यू आर कमिंग अप विद टेक्नोलॉजी, बस हाथ ऐसे ऐसे चलते हैं तुम लोगों के, सो इट इज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। कंसंट्रेट करना शुरू, अपने आप से बात करना शुरू, स्टार्ट गिविंग टाइम टू योर सेल्फ, स्टार्ट ब्रीदिंग। 2 मिनट मेडिटेट कर लो, 5 मिनट कर लो, उसमें सोचो व्हाई आई एम डूइंग दिस, व्हाट इज द रीजन ऑफ डूइंग इट, व्हाई आई वांट टू जॉइन फौज, इज इट द ओनली थिंग आई एम गुड एट। है सबको IAS बनना है, 2 मिनट पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता है, 5 मिनट कंटिन्यूअस स्टडी नहीं कर सकते हो, आधे घंटे में 6 बार फोन देखते हो, और मैं तो बहुत तैयारी करी थी बट मैं IAS नहीं बना, भाई बनेगा कैसे? Your aptitude is completely different. So, अपने आप को पहचानो और बच्चों एक्सेप्ट करो, तुम खुद से ही झूठ बोलते चले जाते हो। डोंट डू दैट, यू नो यू वॉट यू आर गुड एट, स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट, फाइन, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंटरेक्टिव, बट इट सीम्स वेरी मच डिफिकल्ट टू रिप्रेजेंट अ पर्सनैलिटी इन 1 आवर ऑफ स्क्रीनिंग। बच्चा आई अग्री, स्क्रीनिंग के अंदर थोड़ा लग काम कर, आई अग्री, बट नॉट एवरी टाइम, मेक श्योर। हार्डवर्क जरूर रंग लाता है, स्क्रीनिंग के अंदर स्टैंड आउट करना है, वर्क ऑन योर कम्युनिकेशन स्किल्स। वो 1 मिनट की नरेशन, कई बार GD में टाइम नहीं लगता है, बट 1 मिनट, अगर 1 मिनट जो आपको दिया जाता है उसके अंदर अगर आप जस्ट और कम्युनिकेट, इफ यू आर एबल टू डू इट, आई एम श्योर यू आर गोइंग टू रिकम गेट स्क्रीनिंग। हर बार लग काम नहीं करेगा बच्चों, और हार्डवर्क जरूर एक दिन काम करेगा, ठीक है। डिस्कशन के अंदर बच्चों ट्राई टू कंट्रोल द टेम्पो इज वेरी इंपॉर्टेंट। हर दूसरे से तीसरा बच्चा आप होने चाहिए बोलने के लिए, बोलने का मौका नहीं भी मिल रहा है तो एटलीस्ट ये कहने के लिए, दीपक लेट अदर ऑल्सो गिव चांस, वी ऑल विल स्पीक,
कंट्रोल करो, हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठना है, एक पॉइंट को कोई और भी बोल रहा है स्टिल ट्राई टू गिव योर बेस्ट पॉइंट, क्वालिटी होगी तो लोग जरूर सुनेंगे, और अगर आप लोगों को सुनोगे तभी आपको सुनेंगे। जब दूसरा कोई नरेशन दे रहा है तब तो तुम इतनी शक्लें बना रहे हो, उसके बाद तुम्हें कौन मौका देगा बोलने के लिए। When somebody is talking to you, when they are narrating their story, make an eye contact with them. Give those positive vibes to that person. Yes, I'm listening. Yes, you are right. ये चेहरा बहुत कुछ बोलता है बच्चों। Start working on that. देखना screening कितना अच्छा होगा। मेरे group ने मुझे मौका दिया था, she will narrate the story. Because I was listening to everyone very empathetically. उनको लग रहा था हाय सही बोल रहे हैं, अगले बंदे का इतना confidence बढ़ा दो। नहीं, अब सोचो मैं बात कर रही हूँ और तुम गंदी शक्लें बना के बैठ जाओ, मेरे को आगे दो चीज बोलने का मन ही नहीं होगा। अब दीपक इतने अच्छे एक्सप्रेशन दे रहा है मुझे तब से, तो मैं दीपक को देख के सोच रही चल यार इसको समझ आ रहा है तो मैं और समझाती हूँ। दैट्स व्हाट ग्रुप डिस्कशन में भी यही होता है बच्चों, आप इतनी नेगेटिविटी में घुस जाते हो उसके अंदर, दूसरे बंदे को ऐसी गंदे शक्लें बना के देखते हो, कंप्लीट नेगेटिविटी एंटर्स इन द ग्रुप और आपको कोई मौका ही नहीं देते। इंपॉर्टेंट, गुड है अभिषेक। अभिषेक सुनो बच्चों मेरी बात, फौज के अंदर कोई रिक्वायरमेंट नहीं है एसएसबी की कि आपकी नेशनल रिप्रेजेंटेशन स्पोर्ट्स में होनी चाहिए या डिबेट में होनी चाहिए किसी में। दे आर जस्ट लुकिंग फॉर दोज ओएलक्यूज। ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये हेल्प करती है ओएलक्यू बिल्ड करने में। अगर इनके बिना भी आप कर पाए हो बाय होल्डिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी पोजिशन, यू विल डू वेल। आई डिडंट गेट सेलेक्टेड ओवर देयर कि मैंने 20 नेशनल्स खेले थे, I got selected because of my OLQ. फिर तो वो कोटा बना देते, कोटे में सिर्फ भर्ती होती है, ऑफिसर्स नहीं लिए जाते। ऑफिसर बनने के लिए यू नीड टू हैव कमांड। यार कैसे कारगिल जीतते सोचो, कोई आपके लिए क्यों जान देगा अगर आप किसी के अंदर जोश नहीं भर सकते। सोचो, यू हैव टू कमांड द ट्रूप्स। बिना कम्युनिकेशन स्किल्स, बिना जोश, बिना अंदर से अच्छा हुआ नहीं चलेगा मेरे बच्चों। जिंदा दिल बनो, लाइवली बनो, खुश रहो। कैंटीन में कुछ बच्चे आते हैं ना, एक आता है, दो, तीन, चार, उसके पास महफिल सज जाती है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कैंटीन में एंटर करते हैं, सारे उड़ उड़ के भाग लेते हैं। अब आप सोच लो आप कौन सी कैटेगरी में। योर पर्सनैलिटी शुड बी लाइक दैट, यू अट्रैक्ट पीपल टुवर्ड्स, दैट्स व्हाट दे आर लुकिंग। मेहनत, मेहनत, और वो कोई कोचिंग मेहनत नहीं कराएगी। तभी मैं कहती हूँ, इफ यू वांट टू ज्वाइन एनी एसएसबी गाइडेंस प्रोग्राम मेरे बच्चों, प्लीज ज्वाइन इट एज अर्ली एज पॉसिबल। एनडीए जाना है तो 9वीं 10वीं में ज्वाइन करो, सीडीएस क्लियर करना है तो फर्स्ट ईयर में ज्वाइन करो, ताकि 3 साल कॉलेज में साला इतनी मेहनत करो कि जब पीआईक्यू फॉर्म लेके जाओ तो यू आर सो कॉन्फिडेंट इन दैट। दैट इज व्हाट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बट बच्चे जब तक कॉल लेटर हाथ में नहीं आते फिर, और कोचिंग सेंटर वाले भी यही सब चीजें बताते हैं बेटा, कोई भी हो, कुछ बच्चों में ऑलरेडी होती है वो आराम से जाके विद इन 10 डेज कर लेते हैं, है ना। और जिनके अंदर नहीं होती, जो सेम कोचिंग सेंटर पे ले रहे हैं, उनका क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उन्होंने कॉलेज स्कूल में मेहनत नहीं की। मेहनत आपकी काम आती है, हम तो सिर्फ गाइड करते हैं। तभी तो मैं कोचिंग नहीं चला रही, मैं सिर्फ गाइडेंस प्रोग्राम चलाती हूँ बेटा। देखो मैं बता दूंगी ये तरीके हैं, मेहनत तुम्हें करनी है, और जो खुद से मेहनत नहीं कर सकता वो फौजी बनने लायक ही नहीं है। जिसको डंडा मार के अगर कराना पड़ रहा है भाई, फौज में क्या क्या कराएगी तुमसे डंडा मार के। यू शुड वर्क विदाउट सुपरविजन, दैट्स अनदर क्वालिटी ऑफ बीइंग अ गुड लीडर। वर्क ऑन इट, मेक योर टाइम टेबल, दिस इज व्हाट यू नो। ऐसे बनाओ, फौजी बनने के लिए मैम ने बताया था मुझे पॉजिटिविटी आज पिक करना, कम्युनिकेशन स्किल्स पिक करना, दिस, इनमें से ये मैं अच्छा हूं, ये मैं अच्छा हूं, इनमें मैं वीक हूं, इनमें मैं वीक हूं, इनको पूरा करने के लिए मुझे ये एक्शंस लेने हैं। डेली का बना लो, मेरी जनरल नॉलेज खराब है, मेरी मेरे को न्यूज नहीं है। एक बात बताओ, न्यूज आदत बना लो बस, डेली 20 मिनट न्यूज़पेपर पढ़ लिया, 10 मिनट न्यूज सुन ली, एक न्यूज एक महीने तक रिपीट होती है 10 दिन तक, है ना, उसको याद करने की क्या जरूरत है। सोच के देखो,
जब उसको डेली सुन रहे हो, डेली जब न्यूज के अंदर आ रहा है, तो डिफेंस मिनिस्टर का नाम अपने आप याद आ जाएगा। अब डेली जब तुम टीवी पे आलिया भट्ट देख रहे हो, आलिया भट्ट के बारे में तुम्हें सब कुछ पता होगा, रट्टे थोड़ी मारे आलिया भट्ट की जिंदगी के बारे में तुमने। दैट्स योर इंटरेस्ट एरिया। सो दैट्स व्हाट आई रियली वांट टू टेल यू ऑल, मेरा बच्चा, मेक इट अ हैबिट। जब चीजें हैबिट में आती है ना, तो देखो एक और कंसेप्ट बताती हूँ, ये ना बहुत जरूरी है फौज का ना। जस्ट गिव मी, जस्ट एक मिनट दो मुझे, आई होप आप लोग लेट नहीं हो रहे हो, जस्ट गिव मी वन सेकेंड, ठीक है? फाइन, ठीक है, गॉट इट ऑल ऑफ यू, समझ में आया? ये बहुत जरूरी है बच्चों, ठीक है? कोई भी जब आदत सीखनी होती है ना बच्चों, नई चीजें, ठीक है, उसकी ना चार स्टेजेस होती हैं, ठीक है? आई एम टेलिंग ऑल ऑफ यू, आई थिंक टाइम कम है, बट आई थिंक शायद हेल्प हो जाए आप लोगों को। पहली चीज होती है, आप अनकॉन्शियस होते हो उस चीज के बारे में और इनकॉम्पिटेंट होते हो, समझ रहे हो? अनकॉन्शियस मतलब आपको पता ही नहीं है वो चीज आपको आती है या आपको नहीं आती है ना, और आपको इनकॉम्पिटेंट भी हो, आपको नहीं आती। फॉर एग्जाम्पल, अब से पहले आप अनकॉन्शियस है, मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी नहीं है, जरूरत ही नहीं लगी कभी जिंदगी में, और आपको आती भी नहीं है। आप कॉन्शियस हो गए हो और इनकॉम्पिटेंट हो गए, है ना? अब क्या हुआ, आपको पता चल गया SSB के लिए भाई कम्युनिकेशन स्किल्स की तो जरूरत है, बट इनकॉम्पिटेंट हो, सेकेंड स्टेज में पहुंच के पता लग गया, कॉन्शियस हो गए और इनकॉम्पिटेंट हो कि अब आती नहीं। तीसरी स्टेज पे पहुंचोगे, मेहनत करनी शुरू कर, समझ में आ गई? आप क्या होगे, कॉन्शियस होगे, थोड़े कॉम्पिटेंट भी होगे, बट कॉन्शियस हो, है ना, कि मैंने अभी अभी सीखी है, थोड़ी गलतियां होती हैं, थोड़ी हिचक होती है, हिंदी में कन्वर्ट करोगे, पहले हिंदी में सोचोगे फिर उसको अंग्रेजी में कन्वर्ट करोगे। फिर आता है चौथा लेवल, प्रैक्टिस करते रहो करते रहो। चौथा लेवल, चौथे लेवल में क्या होता है मेरे बच्चों, जब तुम अनकॉन्शियस होके कॉम्पिटेंट हो जाते, वो स्किल आपके अनकॉन्शियस में चली जाती है, अब आपको कॉन्शियसली उसको करने की जरूरत नहीं है। आर यू गेटिंग मी? प्रैक्टिस से यहाँ पे मैजिक होता है। नाउ यू आर नॉट थिंकिंग इन हिंदी एंड कन्वर्टिंग इट, इफ आई एम टॉकिंग टू यू, आई एम जस्ट टॉकिंग टू यू, इट हैज बिकम माय हैबिट। सेम गोज टू स्विमिंग, अनकॉन्शियस हो नहीं आना, इनकॉम्पिटेंट हो, पता चल गया डर लग रहा है, इनकॉम्पिटेंट हो, सीख लिए, सांस लेते हुए दिक्कत होती है, कॉन्शियस है, इतनी प्रैक्टिस कर दे आप तो जलपरी बन गए सारे के सारे। दैट कम्स विद दिस, मैजिक हैपेंस एट द फोर्थ स्टेज। बच्चे वहां तक पहुंच ही नहीं पाते, पहले ही हार मान ले। कोई चीज मुश्किल नहीं है इस धरती पे, योर ह्यूमन बॉडी हैज इमेंस पावर, फिजिकली यू आर सो स्ट्रॉन्ग आपको पता भी नहीं है, मेंटली यू आर सो स्ट्रॉन्ग आपको पता भी नहीं है, बट आप अपनी लिमिट से नहीं कभी क्रॉस करते, बोलते रहोगे हाय मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, यार बोलने से थोड़ी ना चीजें आती है। बैडमिंटन सीखना, बैडमिंटन यार, यू हैव टू प्ले द गेम, यू हैव टू बी इन द गेम इफ यू रियली वॉन्ट टू लर्न, ओके? सिर्फ देखने से कोई सचिन तेंदुलकर थोड़ी ना बन जाता, he has to get on the pitch, he has to get up early in the morning, he has to work hard on that, then only he became Sachin Tendulkar. humko to sirf glory nazar aati hai, Neeraj Chopra raaton raat thodi na bana hoga, usse pehle ki mehnat socho bachcho, wo mehnat kisi ke nahi, tumhare se aayegi, you are going to make that happen. Fine, chalo aur question. जय हिंद मैम, आई हैव वर्ड ऑलवेज पॉजिटिव इन नेगेटिव। सुनो बच्चों एक बात बताओ, एक फोटो पिक्चर आती है जिसमें एक इंसान कफन ओढ़ के पड़ा है, मुर्दा इंसान दिख रहा है, क्या पॉजिटिव है उसमें भाई? इसका मतलब इंटेंशनली उन्होंने आपको वो नेगेटिव पिक्चर दिया ना, टू थिंक अबाउट इट। बच्चे उसमें ड्रामा का सीन बना देते हैं, भाई ड्रामा जिंदगी में तुमने नहीं किया, इतने फिल्मी हो जाते हो दो मिनट के अंदर, कहां से ड्रामा का सीन आ गया तुम्हें याद उसमें?
ड्रामा का डीबी पता है तुम्हें कभी? हाँ, इफ समबडी इन इनटू द ड्रामेटिक्स एंड ऑल स्टिल ओके, या सिचुएशन कैन बी नेगेटिव, आउटकम नीड्स टू बी पॉजिटिव. दैट इज व्हाट दे आर एक्सपेक्टिंग. डोंट राइट दैट पिक्चर विल बी अ ड्रामा सीन. कुछ नेगेटिव दिख रहा है तो इट इज नेगेटिव. दे वॉन्ट टू असेस यू हाउ यू विल रिएक्ट इन अ नेगेटिव सिचुएशन. आउटकम शुड बी पॉजिटिव. सिचुएशन को नेगेटिव रहने दे सकते हो, कोई बुरी बात नहीं है उसमें. गॉट इट? कौन था ये? नव भास्कर. क्लियर बेटा? गुड, शाबाश. सोनिया थैंक यू मेरी जान, थैंक यू बेटा. दीपक थैंक यू फॉर योर सजेशन. थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू. सबका थैंक यू हो गया. चलो, हो गया सबको, समझ आया थोड़ा बहुत. आई थिंक आई हैव टेकन ऑल द क्वेश्चंस. फाइन, चलो फोटो फोटो खींचती हूँ फटाफट. स्माइल दो सारे के सारे एक अच्छी सी. आई विल कीप इट एज मेमोरी. स्विच ऑन योर कैमरास. आई होप मैं इतना तो मोटिवेट कर पाई हूँ तुम्हें. दो चार बच्चे तुम अपना कैमरा ऑन कर लो. फाइन, गुड, शाबाश, नाइस. पंकज गुड, यश गुड, संजना चलो अभी और भी कर रहे हैं. कम कम, कीप कमिंग एंड स्माइल. लाइफ इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बना रखी है खुद के सोचने से. लाइफ इज वेरी सिंपल. जिस टाइम जो काम जिसने कहा उसको चुपचाप करते चले जाओ ईमानदारी से. देखना सब कुछ सिंपल रहेगा. इट इज नॉट डिफिकल्ट मेरे बच्चों. वी मेक इट डिफिकल्ट. वी ऑल, दैट्स व्हाट वी डू. फाइन, खुश रहा करो, मेहनत करो, ईमानदारी से करो, अच्छी बातें सोचो, अच्छे लोगों से बोलो, सब कुछ अच्छा होगा तुम्हारी लाइफ में. आई एम टेलिंग यू. ठीक है? खुद से जेलसी करते हैं, खुद से वो करते हैं, तो फिर बस फिर ऐसी निकल जाती है तुम्हारी लाइफ. ठीक है? सो स्टे हैप्पी ऑलवेज. क्लियर? चलो फिर. सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड. आई होप आई वॉज एबल टू डू जस्टिस टू योर वन आवर, मोर देन वन आवर. सॉरी, जब मैं पढ़ाने लगती हूँ तो मैं भूल जाऊँ. तो मेरे सेशन 2 घंटे के होते हैं और ढाई ढाई तीन तीन घंटे चलते हैं तभी ना, बिकॉज आई गेट सो इन्वॉल्व विद माई स्टूडेंट्स. तभी कहती हूँ वो काम किया करो जिसमें घड़ी ना देखनी पड़े. पैसा तो ना अप टू एक लिमिट तक ठीक है बेटा, थोड़ी बहुत रोजी. खाना सर ने दाल रोटी है, एंड में डॉक्टर वो भी बंद कर देते हैं 40 साल के बाद. बिल्कुल ही खिचड़ी पे, दाल, सिंपल खाने पे आ जाओगे सारे के साथ. काम वो चूज करो जिसमें घड़ी ना देखनी पड़े, है ना, जिसमें पैसे नहीं भी मिल रहे फिर भी खुशी मिल रही है. बेसिक्स की जरूरत है और बेसिक्स सब कर लेते हैं 30-35 साल की उम्र में. उसके बाद पैशन बहुत इंपॉर्टेंट है. When you are not looking at time, when you are working at, find that one passion in your life. देखना जिंदगी जीने का ही मकसद अलग हो जाता. So whenever someone asks me कि मैम आप session लोगे, मैं कभी पूछती भी नहीं हूँ. I don't need money for all these things. It gives me immense pleasure. और I am that lucky one कि मैं अपने passion के लिए काम भी कर सकती हूँ. सब इतने lucky नहीं होते. मेरे husband है, बेचारे कर रहे हैं रोजी रोटी के लिए काम. He is passionate also being a Fauji. Fine. But we are that lucky one also. So find your passion, all of you. Fine? Chale. Everyone, sir, I'm done, I think. Yeah. Just 2 minutes, ma'am. You just I think. Moments, yeah. Everyone, please open your videos so that we can have a good group photo. I request to everyone. Share please. It with me also. Tum bachche achhe khichte ho. Yeah. Smile, all of you. It takes nothing. Nothing. Zindagi asaan lagti hai. Thoda muskura dete ho to. है ना, कितनी अच्छी मूवी बनाई है, ऑल इज वेल कहता है जब आमिर खान. जब दिक्कत हो लाइफ में, लाइफ इज लाइक ईसीजी मशीन. हमेशा अगर सीधी होगी ना लाइन, खत्म हो जाएगी बच्चों. जिंदगी में जीना मजा नहीं आएगा. इट हैज टू बी अप एंड डाउन, अप एंड डाउन. अप हो तो कंट्रोल है, डाउन हो तो हिम्मत रखो. बस चलते रहो, धीरे चलो, रेंग लो, चल लो, आगे जरूर बढ़ लो, रुकना मत. जब रुकोगे तभी खत्म होगे, रुकोगे नहीं तो हमेशा आगे बढ़ते रहोगे. लाइफ इतना ही चाहिए. On the behalf